Hello students, how are you? Welcome to your English class and today's topic is phonic sound of U. Students, जहाँ पर भी U आता है वहाँ पर अ की साउंड आती है. Okay, let's start reading students. B-U-G bug, J-U-G jug, M-U-G mug, R-U-G rug, H-U-G hug, D-U-G dug, S-U-N sun, F-U-N fun, G-U-N gun, R-U-N run, B-U-N bun, N-U-N none, C-U-T cut, N-U-T nut, H-U-T hut, B-U-T but, R-U-T rut, T-U-T tut, R-U-B rub, C-U-B cub, H-U-B hub, T-U-B tub, D-U-B dub, P-U-B pub. सो स्टूडेंट्स, ये आपकी फोनिक साउंड ऑफ यू की रीडिंग है. इसको आपने डेली रीड करना है. ओके और अब आज आपके फोनिक साउंड ऑफ यू कंप्लीट हो गया है. वाउल्स कंप्लीट हो गए हैं. कौन कौन से वाउल्स होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू. तो हमारी सारी साउंड्स की रीडिंग आज कंप्लीट हो गई है. आपने सारी वीडियोस को डेली देखना है और साथ में उनके साथ साथ रीड भी करना है. ओके स्टूडेंट्स, बाय बाय.